नमस्कार साथियों, मैं अजय कुमार। दवाओं की दुनिया में बहुत ही ज्यादा भ्रष्टाचार है। भ्रष्टाचार इसलिए है क्योंकि खरीदने वाले को पता नहीं कि जो वह मेडिसिन खरीद रहा है वह मेडिसिन ढंग का है भी या नहीं, क्या उसमें कोई दिक्कत है भी या नहीं। दवाएं आलू प्याज की तरह तो होती नहीं है कि खरीदार को पता चल जाए कि आलू सड़ा हुआ है, आलू का साइज ठीक नहीं है, प्याज सड़ा हुआ है, प्याज को नहीं लेना है। वह तो बहुत अच्छे पैकेट में रखी हुई होती हैं, केमिकल होती हैं, या बहुत ही अच्छे बोतल में वह रसायन बंद होता है लिक्विड के फॉर्म में। यह पता तो लगाया नहीं जा सकता। इसलिए डॉक्टर साहब जब लिख कर देते हैं पर्ची पर, तो जो खरीदार है वो जाता है मेडिकल की दुकान पर और दवाएं बिना ये सोचे समझे कि यह ठीक है या नहीं उसको खरीद लेता है। ज्यादा से ज्यादा एक्सपायरी डेट दिखता है। और इसकी वजह से, क्योंकि यह एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर दुकानदार और खरीदार या ग्राहक और बेचने वाले के बीच जानकारियों का घनघोर अभाव है, इसलिए इस क्षेत्र में बहुत ही ज्यादा भ्रष्टाचार है। डॉक्टर के लेवल पर भ्रष्टाचार है, जहां से दवाइयां बनती हैं वहां पर भ्रष्टाचार है, और रेगुलेटर के लेवल पर भ्रष्टाचार है। और इतनी ज्यादा भ्रष्टाचार होने की वजह से आप यकीन नहीं मानेंगे, हम बहुत ही ज्यादा बुरी क्वालिटी के दवाओं का सेवन करते हैं। लेकिन कभी कभार होता यह है कि जब लोग मरते हैं तब हमें पता चलता है, अरे यार यह तो बहुत ही खराब दवा है। जैसे कि अब हुआ है, कोल्ड्रिफ नाम की कफ सिरप पीने की वजह से यह खबर चल रही है कि तकरीबन 20 बच्चों की मौत हो गई है। और मौत इसीलिए हुई है क्योंकि जो उन्होंने कफ सिरप पिया है उस कफ सिरप में डी एथाइल ग्लाइकोल की मात्रा 48% के आसपास थी। और यह हैजार्डस होता है, घातक होता है, और यह ले लिया गया था। जाने माने डॉक्टरों का कहना है कि जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हैं उनको कफ सिरप में ग्लिसरीन डालनी चाहिए, लेकिन वह महंगी होती है तो डी एथाइल ग्लाइकोल डाल देते हैं और उसकी मात्रा बहुत ज्यादा हो गई। उसकी वजह से यह मौतें हो रही हैं। और सरकार ने डिसीजन लिया है कि 5 राज्यों में इसको बैन कर दिया है और कार्रवाई चल रही है। अब इसी में देखिए यह क्यों हुआ। यह इसीलिए हुआ क्योंकि जो खरीदने वाला है, जो ग्राहक है, उसे इस बात का तनिक अंदाजा नहीं है कि जो उसने मेडिकल लाई है वह ढंग का है भी या नहीं। उसे तो राहत चाहिए और उस राहत के लिए वो जाता है, डॉक्टर पर्ची पर लिख देता है, उसे वो खरीद लेता है। लेकिन इसके पीछे जो भ्रष्टाचार चल रहा है जानकारियों के अभाव में, वही क्या करता है, जानलेवा हो जाता है। और आप यकीन मानिए, कई सारे डॉक्टर कई बार यह बता चुके हैं कि भारत में जितनी दवाइयां इस समय बिक रही हैं उसमें बहुत बड़ी मात्रा में सब स्टैंडर्ड घटिया क्वालिटी की दवाइयां बिक रही हैं। लेकिन जब मौत होती है तो हम उस पर सोचते और विचारते हैं। अब यहीं पर देखिए, इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट यह बताती है इस पूरे प्रकरण के मामले में कि यह जो कफ सिरप है वह तमिलनाडु के एक श्रेसन फार्मास्यूटिकल है जो बेंगलुरु और चेन्नई के रोड पर मौजूद है। वहां से यह तैयार हो रहा था। और जब वहां पर तमिलनाडु का ड्रग कंट्रोलर विभाग गया इंस्पेक्शन करने, तो उससे 350 से ज्यादा वायलेशन दिखाई दिए। बताइए, वहां से आ रहा है जहां पर 350 से ज्यादा उस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के वायलेशन है। उसके मालिक फरार हैं, वह जवाब नहीं दे रहे हैं। दिख ये रहा है कि जहां पर वो बन रही थी दवाइयां, वह घनघोर तौर पर जितने भी पैमाने हैं ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1948 के मुताबिक, उन सबका वहां पर उल्लंघन हो रहा था। जमीन में दरारें हैं, फर्श पर दरारें हैं, पाइप से मिक्सिंग हो रही है, और जिस प्लास्टिक पर मिक्सिंग हो रही है उसमें दरारें हैं। जहां पर यह सारा काम हो रहा है मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का, कोई वेंटिलेशन नहीं है, कोई फिल्ट्रेशन नहीं है। इसकी वजह से वायरस भी जमा हो सकते हैं, कीटाणु जीवाणु जमा हो सकते हैं। कोई वहां पर इंस्पेक्शन की अथॉरिटी नहीं है उस यूनिट में कि जो ये चेक करे जब दवा बन के निकले कि यह सही है या गलत है। जो पैमाने होते हैं कि एक ऑब्जर्वर यूनिट होना चाहिए, या वैसे ही संस्था में कुछ ऐसे एक्सपर्ट होने चाहिए जो चेक करें उस यूनिट में कि यह दवा सही है या गलत है। वैसे कोई एक्सपर्ट नहीं है उस पूरी संस्था में। 10 लोग मिलकर के, 10 स्टाफ मिलकर के उस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को चला रहे हैं। और जो वहां के एम्प्लॉय हैं वह दूसरे जगह से आते हैं, आसपास के भी नहीं है, पड़ोसी ये कह रहे हैं। यह सारी बातें निकल करके आई हैं और 350 से ज्यादा
छोटे बड़े वहां पर जो मानक हैं उनका उल्लंघन हुआ है। अब बताइए, जब यहां से दवाइयां बनकर निकलेंगी तो वह दवाइयां हमारे और आपके स्वास्थ्य के लिए कितनी अच्छी और कितनी खराब हो सकती हैं। इस पर एक डॉक्टर अनंत फड़के नाम के डॉक्टर हैं, उन्होंने बहुत ही कुछ ऐसी बातें बताई हैं जिसको आपको जानना चाहिए। और वह बताते हैं कि किस तरह से यह सिस्टमैटिक फेलियर है। हुआ क्या है कि डॉक्टर को मध्य प्रदेश की सरकार ने पकड़ करके जेल में बंद कर दिया है, वहां के पुलिस प्रशासन ने, क्योंकि उन्होंने पर्ची पर लिख दिया उस दवा को। अब डॉक्टर ने तो पर्ची पर लिख दिया, उसे तो यह पता नहीं था कि भाई ये कोल्ड्रिफ में जो डी-एथाइल ग्लाइकोल की मात्रा है वह कितनी है। यहां पर जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी बनती है वह रेगुलेटर की बनती है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की भी नहीं। भाई कल को मैं जाऊंगा और कहूंगा कि मुझे एक मेडिसिन की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगानी है। अब मेडिसिन की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट मेरे जैसा इंसान अगर लगा रहा है तो मैं ना लगा पाऊं, इसकी जिम्मेदारी के लिए कौन है? सरकार का सिस्टम है। उस सिस्टम को हम और आप पैसा देते हैं, उसकी जिम्मेदारी है कि मुझे रोके कि भाई आपको किसी भी चीज का ज्ञान नहीं है, केवल आप प्रॉफिट के लिए ऐसा करना चाहते हैं। आप जो रिक्वायरमेंट है ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट के मुताबिक, उसके मुताबिक ना आपके पास एरिया है, ना आपके पास एक्सपर्ट है, ना आपके पास स्टाफ है, और आप ये काम शुरू कर रहे हैं। तो यहां पर सिस्टम की जिम्मेदारी बनती है कि वह मुझे रोके। अगर सिस्टम ढंग का नहीं है तो कोई भी कुछ भी कर सकता है, और यही हिंदुस्तान में हो रहा है। तो डॉक्टर अनंत फड़के का यह कहना है कि महाराष्ट्र जैसे राज्य में, जो बहुत ही प्रोग्रेसिव राज्य है, वहां पर तकरीबन 500 ड्रग इंस्पेक्टर होने चाहिए, लेकिन है कितने? 48। बताइए, 500 ड्रग इंस्पेक्टर होने चाहिए, 48 हैं, तो वो किस तरह का चेकअप किया करते होंगे मेडिसिन का? यहीं पर दिख जाता है। और जो हैं वो भ्रष्टाचार भी करते हैं, हफ्ता वसूली भी लेते हैं। तो किस तरह का वहां से मेडिसिन निकल करके आता होगा? डॉक्टर अनंत फड़के यह बताते हैं द हिंदू से बात करते हुए कि पूरे देश भर में 10,500 जो मेडिसिन की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, और इन 10,500 में से जो मेडिसिन की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, इसमें से केवल 20% ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट के मुताबिक कही जा सकती हैं कि जो स्टैंडर्डाइज्ड है, मतलब वहां पर मैन्युफैक्चरिंग मेडिसिन का होना चाहिए। नहीं तो 80% ऐसी जगहों से मैन्युफैक्चरिंग हो रही है जो जहां से मैन्युफैक्चरिंग हो रही है उसी के आधार पर यह कहा जा सकता है कि वहां से घटिया क्वालिटी की दवाएं आ रही हैं। यह है भारत में मेडिकल क्षेत्र का हाल, मेडिसिन का है, यह बात है। अब आप पूछेंगे, जब ऐसा है तो भारत को पूरी दुनिया में फार्मा का कैपिटल क्यों कहा जाता है? भारत की दवाइयों की मांग अमेरिका जैसे समृद्ध देश में क्यों है? तो इसके बारे में भी सुन लीजिए। अमेरिका जैसे समृद्ध देशों में जो भारत की दवाइयां जाती हैं, वह दवाइयां अमेरिका का रेगुलेटर जब चेक करता है उसके बाद ही अमेरिका के बॉर्डर में एंट्री करती हैं। मतलब आप कुछ भी नहीं भेज सकते हैं, इसलिए वहां पर स्टैंडर्ड क्वालिटी की दवाइयां जा पाती हैं। लेकिन भारत में क्या है? भारत में जो सिस्टम है, उस सिस्टम में रेगुलेशन करने का जो सबसे ज्यादा पावर है वह स्टेट के पास है, लेकिन उसके ऊपर क्योंकि हमारा फेडरल स्ट्रक्चर है तो सेंट्रल के पास भी पावर है। और इन दोनों ने कुछ कुछ बॉडी बनाई है इस पूरे सिस्टम को रेगुलेट करने के लिए। अब अगर कफ सिरप की वजह से 20 बच्चों की मौत हो गई, और यह पहली बार नहीं हो रहा है, आप हर 2 साल 3 साल पर सुनेंगे तो कुछ ना कुछ बच्चों की मौत होती है घटिया दवाइयां से, कुछ ना कुछ मरीजों की मौत होती है। साल 1986 में तकरीबन 40 मरीजों की मौत हो गई थी। उसके बाद बाकायदा गवर्नमेंट ने कमेटी बैठाई, 1 कमेटी बैठाई, 2 कमेटी बैठाई, और उसके बाद बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए, एक स्ट्रक्चर बनाया कि इस हिसाब से चला जाए तो जो घटिया क्वालिटी की दवाइयां हैं वह मार्केट में नहीं आएंगी। लेकिन उन सबको तोड़ा जाता है, और यही वजह है कि घटिया क्वालिटी की दवाइयां मार्केट में आती हैं। जैसा साफ दिख रहा है कि 500 ड्रग इंस्पेक्टर चाहिए महाराष्ट्र में, लेकिन 48 हैं, तो बताइए कौन चेकअप करेगा? 10,500 मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, और उस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में केवल और केवल 20% स्टैंडर्डाइज्ड है। ये सारी वजहें हैं जिसकी वजह से घटिया क्वालिटी की दवा, घटिया क्वालिटी का कफ सिरप क्या होता है, मार्केट में पहुंचता है, और उसके बाद वह जानलेवा बन जाता है। यहां पर
जो खरीदने वाला है, जो मरीज है, उसकी कोई गलती नहीं है। इस स्पेसिफिक मामले में देखा जाए तो डॉक्टर की भी गलती नहीं है, क्योंकि डॉक्टर की भी बहुत मामले में गलतियां होती हैं, क्योंकि डॉक्टर भी ऐसी दवाइयां लिख देते हैं जो दवाइयां नहीं लिखनी चाहिए। जैसे कफ सिरप के मामले में यह कहा जाता है कि 2 साल से कम बच्चों को बहुत ही रेयर कंडीशन हो तब जाकर के लिक्विड फॉर्म का कफ सिरप लिखना चाहिए, लेकिन बहुत सारे डॉक्टर लिख देते हैं। अगर डॉक्टर नहीं भी लिखते हैं तो बहुत सारे अपने आप में एक्सपर्ट हैं, जा करके खुद ले लेते हैं, जबकि उसकी वजह से दिक्कतें बहुत ज़्यादा होती हैं। वोमिटिंग हो सकता है, आलसीपन आ सकता है, नींद आ सकता है, आदत लग सकती है बच्चे को। ये उसके लिए है नहीं। बहुत ही रेयर कंडीशन में जब ऐसा हो कि किडनी फेलियर का चांस हो, डॉक्टर बता रहे हैं कि अगर आप दवा नहीं देंगे तो किडनी फेल कर सकता है, क्योंकि रिफ्लेक्शन जो ब्रेन से जाए वो किडनी फेलियर में तब्दील हो जाए, तब वहां पर आप कफ सिरप की दवा दीजिए। वो भी बहुत रेयर कंडीशन है। लेकिन होता क्या है, आजकल हर मेडिकल की दुकान पे कफ सिरप की एक बोतल मिल जाएगी जो छोटे बच्चों के लिए उपलब्ध है। तो कई स्तरों पर दिक्कत है, और सबसे बड़ी दिक्कत तो सिस्टम की है। सिस्टम जो भारत में है, रेगुलेशन का सिस्टम, ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट के मुताबिक जो रेगुलेशन होना चाहिए उस तरह का सिस्टम नहीं है। और इसकी वजह से अगर कोई जिम्मेदार है, ना डॉक्टर है ना मरीज है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट तो बेईमान भी हो सकता है, ईमानदार भी हो सकता है, वो बेईमानी ना करे, इसीलिए सरकार बनी हुई है, इसीलिए हम उसको टैक्स का पैसा देते हैं, इसीलिए कोई सरकारी नौकरी हासिल करता है, इसीलिए कोई ड्रग इंस्पेक्टर बनता है, इसीलिए कोई ढांचा बनता है। तो यहाँ पर निगरानी तंत्र पूरी तरह से फेल है, और इसी की वजह से इन 20 बच्चों की मौत हुई है। शुक्रिया। अगर आपको हमारा विश्लेषण ठीक लगता है तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।